الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت اور بندگی صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کے لیے لائق اور مناسب ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے تنہا معبود برحق بھی ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تعالی کے پسندیدہ دین دین اسلام کو ہم اور آپ تک پہنچایا جن کی سنت اور شریعت کی پابندی اور پیروی میری اور آپ کی آخرت میں کامیابی کا اکیلا ذریعہ ہے اور آخرت سے پہلے اس دنیا میں ایک اچھی زندگی جینے ایک مثالی زندگی حاصل کرنے کا بہترین راستہ ہے حاضرین جمعہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ابھی پچھلے دنوں ہم اور آپ عبادتوں کی ایک عظیم موسم یا مختلف عبادتوں کے ایک موقع سے فارغ ہو کر آگے بڑھے ہیں عید الاضحیٰ کی مناسبت آئی عشر ذی الحجہ کے ایام گزرے قربانی کی عظیم عبادت ہم اور آپ نے انجام دی ذکر و اذکار کا اہتمام ہم اور آپ نے کیا اللہ نے جس کو توفیق دی اس نے روزے بھی رکھے جس کو اللہ تعالیٰ نے جس نیکی کی توفیق عطا فرمائی اس نے وہ عبادت انجام دی اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو جو کچھ ہم نے کیا ہے تھوڑا بہت بھی اللہ تعالیٰ محض اپنے فضل و کرم سے ان عبادتوں کو قبول فرما لے اور اپنی اگلی زندگی میں بھی ایسی ہی عبادتوں والی زندگی گزارنے کی ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے آمین حاضرین گرامی یہ جو ایام ہم اور آپ پر سے گزر رہے ہیں
आप सभी जानते हैं कि अभी पिछले दिनों दो दिन कबल मुल्क के अंदर एक वाकया हुआ, जिस वाकये को लेकर मुसलमानों के अंदर और बिलखसूस मुस्लिम नौजवानों के दिलों के अंदर एक किस्म के तकलीफ का एहसास पाया जाता है। आप जानते हैं कि मुल्क के अंदर एक मस्जिद को नाजायज तरीके से गिराया भी गया और फिर कानूनी तौर पर यह मानने के बाद भी कि उस जगह पर किसी मंदिर को गिराकर मस्जिद नहीं बनाई गई थी, कोर्ट ने इस हकीकत को मानने के बाद भी महज आस्था की बुनियाद पर वो जमीन उठाकर दूसरों को दे दी और अभी दो दिन कबल उस जमीन पर जहां अल्लाह ताला की इबादत होनी थी वहां पर मंदिर एक बुत रखकर पूजा करने की इब्तिदा हुई। दुनिया की अदालतों के फैसले ऐसे जालिमाना होते हैं, ये कोई नई कहानी नहीं है। हमारा अपना मामला ये है कि मुसलमान एक बाउसूल जिंदगी गुजारता है, जहां तक दुनिया के अंदर जो फैसले हो सकते थे, जो कोशिश हो सकती थी, मुसलमानों ने हो सकता है पूरी मेहनत की हो सकता है कहीं चूक हो गई हो, कोशिश की, लेकिन फैसला हो जाने के बाद इस मुसलमान या इस मुल्क के मुसलमान ने एक अच्छे शहरी की हैसियत से इस बात को कहा कि कानून ने अगर फैसला किया है तो हम फसाद नहीं चाहते। लेकिन वहीं ये भी हकीकत हम और आपको याद रखनी चाहिए कि यह मामला इंसाफ का मामला नहीं है। सारी दुनिया इस हकीकत से वाकिफ है, महज इस वजह से कि कोई कोर्ट दलाइल के बगैर किसी के हक में फैसला दे दे किसी की हो नहीं जाती। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी होकर यह फरमाते थे कि याद रखो, जब तुम लोग अपना मामला मेरे सामने पेश करते हो सकता है तुम में से कोई अपनी बात रखने में ज्यादा महारत रखता हो और मुझे जो नजर आता है उसकी बुनियाद पर मैं उसके हक में फैसला दे दूं, लेकिन याद रखो कि अगर यह तुम्हारी अपनी चीज नहीं है तो मेरा फैसला भी वो चीज तुम्हारे लिए हलाल नहीं करता है। ये इस्लामी शरीयत का वाज़ह मामला है और इसी बुनियाद पर एक मुसलमान की हैसियत से हमारा और आपका यह मामला होना चाहिए। हम हमेशा ये बात याद रखें कि जो मामला हुआ, अगर यह हकीकत होती कि कहीं जुल्म जबरदस्ती हुई है तो बात अलग हो सकती थी, लेकिन यह मामला चूंकि गलत रुख पे हुआ है इसलिए हमने खामोशी इख्तियार की है, लेकिन इस फैसले को हमने सही कभी नहीं माना है। यह मामला हमारे दिलो दिमाग में साफ होना चाहिए। दूसरे नंबर पे मैं ये बात आपको याद दिलाना चाहता हूं कि भाइयों, ये अल्लाह ताला की सुन्नत है, कभी खैर को गालिब करता है, कभी शर को अल्लाह ताला ताकत दे देता है। ये अल्लाह ताला की सुन्नत है कि कभी मजलूम की मदद करता है तो कभी जालिम को छूट देता है। ये अल्लाह तबारक व तआला की इस दुनिया के अंदर सुन्नत है कि कभी आदमी जोर जबरदस्ती की बुनियाद पर लोगों का हक मार लेता है, लेकिन अल्लाह ताला की उससे बड़ी सुन्नत यह है कि अंजाम हमेशा खैर का होता है, अंजाम हमेशा मजलूम का अच्छा होता है, अंजाम हमेशा सही रुख पर रहने वाले का होता है। ताकत के बल पर, जोर के बल पर, या इख्तियार के बल पर, इख्तदार के बल पर, अगर कोई आदमी यह समझता है कि मैं अपनी ताकत के बल पर दुनिया में कुछ भी मनवा सकता हूं, कुछ भी कर सकता हूं, उसे याद रखना चाहिए कि आखिरत की एक अदालत है जहां अल्लाह ताला महज इंसाफ की बुनियाद पर फैसले करेगा। और अल्लाह का यह भी कानून है कि अक्सर जालिमों को अल्लाह ताला आखिरत से पहले दुनिया में उसकी सजा देगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर ऐसे कोई जुर्म है कि जिनकी सजा आखिरत से पहले इस दुनिया में अल्लाह ताला देगा, आखिरत में भी देगा, लेकिन आखिरत से पहले इस दुनिया में भी देगा, अगर ऐसे कोई जुर्म है तो फिर ऐसे जुर्मों में से दो जुर्म अल्लाह के नबी ने गुनाए, एक रिश्ते नातों को तोड़ने वाला और दूसरा जो जुल्म जबरदस्ती करता है जालिम को अल्लाह ताला इस दुनिया में मजा जरूर चखाता है। इसलिए भाइयों, हिम्मत रखो, हौसला रखो और ये अल्लाह ताला की सुन्नत याद रखो, इससे सबक सीखो अपनी जिंदगियों के लिए। और ये बात याद रखो, ये पहली बार नहीं हुआ, हमारी इस्लामी तारीख के अंदर भी बहुत ऐसे वाकियात हो चुके। आपको शायद पता ना हो, यूरोप, आज जो यूरोप कहलाता है, एक दौर वो भी आया मुसलमानों की वहां हुकूमत थी, ऐसी हुकूमत कि उस जैसी तरक्की याफ्ता हुकूमत आज तक नहीं हुई। उस जमाने में वहां मुसलमानों की तरक्की और वहां मुस्लिम साइंटिस्टों ने जो इजादात की थी उनको के सहारे यूरोप आज तरक्की कर रहा है। आपको शायद पता ना हो,
आपको शायद याद ना हो इसलिए कि हमने पढ़ना लिखना छोड़ दिया, हमारी दिलचस्पियां ही कुछ और हो गई। पढ़ने लिखने वाली कौम अगर होते हमें ये याद होता, आज ये सर्जरी के जितने आलात हैं इन आलात जो कुछ मिशनरी वगैरह बन रही है इसका दारोमदार उसी दौर के मुस्लिम साइंटिस्टों की ईजादात पर है। आज साइंस की बहुत सारी तरक्कियात, आप अलजिब्रा की बात करते हैं, साइंस की सारी तरक्कियात उसी दौर में की गई मुसलमानों की मेहनतों का नतीजा था। लेकिन हुआ क्या, एक दौर वो भी आया कि उसी यूरोप से मुसलमानों की हुकूमत ही नहीं गई, एक एक मुसलमान को मार काट के वहां से निकाला गया। सूरत हाल यहां तक पहुंची, नौबत यहां तक पहुंची कि मुसलमान वहां रह नहीं सकते थे, या तो उनको अपने आप को ईसाई बताकर रहना पड़ता या फिर उनको अपनी जान गंवानी पड़ती। यह नौबत आई कि दूर दूर तक किसी बस्ती में एक मुसलमान को बाकी रहने नहीं दिया गया। यह दौर दुनिया ने देखा, लेकिन क्या हुआ, क्या वैसे ही जमाना रह गया, अल्लाह ने बेयारों मददगार छोड़ दिया? नहीं, आज हम अपनी आंखों से देख रहे हैं कि यूरोप में सबसे तेजी से फैलने वाला मजहब मजहब इस्लाम है। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की मदद करता है, मजलूमों को अल्लाह ताला सहारा देता है, अल्लाह ताला बेयारो मददगार नहीं छोड़ता। रूस, रशिया, आज आप जानते हैं रशिया आज एक छोटे मुल्क का नाम है, बड़ा है लेकिन पहले के मुकाबले में वो छोटा है। उससे पहले रशिया के तहत कई मुल्क थे, आज के जो कजाकिस्तान है, ताजिकिस्तान है वगैरह वगैरह, ये सारे ममालिक रशिया कहलाते थे। वहां ये सूरत हाल हुई, वहां ये सूरत हाल हुई कि मुसलमानों को इस्लाम का नाम लेकर जीने का मौका नहीं दिया गया। मैं आपको बताऊं, वहां आज मदीना में जब हम जेर तालीम थे हमारे कुछ साथी बताते थे आज की नस्ल के लोगों ने इस्लाम को कैसे पहुंचाया पहचाना, आपको पता है? वो बच्चे, जो बच्चे हैं वो कहते हैं हमें तो कुछ मालूम नहीं, बस हमें इतना याद है कि मेरे दादा बस्ती वालों की नजर से छुप छुपा कर पहाड़ों में कहीं गारों में जाकर कोई किताब पढ़कर वापस आते थे, इतना ही हमको मालूम है। यानी अपनी जान बचाने के लिए गारों में छुप कर जाकर कुरान पढ़कर आते, कुरान नहीं था उस मुल्क के अंदर, इतनी जुल्म जबरदस्ती हुई। लेकिन आज अल्लाह का फजलो करम है, उसी रशिया के टूटने के बाद आज ये सूरत हाल है, मुसलमानों के कई मुल्क बने हुए हैं जो इस्लाम पर अमल करने वाले हैं। याद रखो मेरे भाइयों, अल्लाह ताला के पास जुल्म ज्यादा देर तक नहीं होता, ज्यादा देर तक अल्लाह ताला जुल्म को सर उठाने नहीं देता। असल मामला कहां है इसको हम और आपको समझना चाहिए। आप यकीन रखो मदद अल्लाह ताला की आएगी, इंसाफ का बोलबाला होगा, हकदार को हक मिलेगा। लेकिन ये कब होगा याद रखना, जब भी ऐसा कोई बुरा दौर किसी कौम पर आता है या मुस्लिम उम्मत पर अगर कोई बुरा दौर ऐसा आता है उसके जिम्मेदार हम और आप होते हैं। अल्लाह ताला बिला वजह अपने बंदों पर ऐसी मुसीबतें नहीं भेजता, अल्लाह ताला बिला वजह कौमों पर ऐसे हालात नहीं भेजता। आज हमारी अपनी कौम की हालत जैसी कुछ है, आप समझते हैं हम काफिरों के मुकाबले में बेहतर हैं? यकीनन बेहतर हैं आप मुसलमान हैं, लेकिन आप वह मुसलमान नहीं जो मुसलमान अल्लाह आपको देखना चाहता है। आप और मैं वह मुसलमान नहीं है जैसे मुसलमान के लिए फतह की, नुसरत की, मदद की, आसमान से आने वाली मदद की बशारतें आया करती हैं। भाइयों, आज सूरत हाल ये, अल्लाह ताला की तौहीद महफूज नहीं रहेगी, नबी की सुन्नत और इत्तिबा महफूज नहीं रहेगी। आज हदीसों पर एतराज से लेकर सारी चीजें, दीन आज मजाक बना हुआ है। आज मेडिकल की दुनिया में किसी आम इंसान का एक मशवरा कबूल नहीं किया जाता। आज प्याज लहसुन बेचने वाला आदमी भी दीन के मामले में फतवे देने वाला, हमारा दीन इतना हमारे सामने सस्ता हो गया है। याद रखो मेरे भाइयों, दीन को उसका मुकाम दोगे अपनी जिंदगी के अंदर, दीन को उसका मुकाम दोगे अपनी जिंदगी के अंदर, यह दीन आपकी मेरी इज्जत और सरबुलंदी की जमानत बनकर सामने आएगा। भाइयों, अल्लाह ताला के पास फैसले जो होते हैं लोगों के हालात के मुताबिक होते हैं। अल्लाह ने फरमाया वतिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन्नास, ये जमाना अल्लाह ताला उलटता पलटता रहता है, ये दिन अल्लाह ताला बदलता रहता है। लेकिन बदलता क्यों है? अल्लाह ताला हमारे आमाल देखकर हमें बदलता है। आज भी मैं ये बात आपको कहना चाहता हूं, हमारी दिलचस्पियां क्या है, या तो हम सियासत में इंटरेस्ट रखते हैं, सियासत में हमें दिलचस्पी है, या हमें माल और दौलत कमाने में दिलचस्पी है। जिंदगी माल की हो गई, जिंदगी सियासत की हो गई, लेकिन दीन की ना हुई, अल्लाह की बंदगी की ना हुई, अपनी आखिरत के लिए जीने वाली ना हुई, और दीन को, अल्लाह ताला के दीन को इस दुनिया के इंसानों तक पहुंचाने के लिए जिंदगी ना हुई। आज हमारे पास वक्त नहीं, आज हमारे पास वक्त नहीं। दीन की खिदमत करना तो दूर की बात, अपने दीन को संभालने के लिए हमारे पास फुर्सत नहीं रह गई है। और बताओ, अल्लाह ताला को हमारी जरूरत नहीं,
याद रखो अल्लाह ताला को हमारी जरूरत है। अल्लाह ताला चाहेगा तो किसी को भी अल्लाह ताला उठा के खड़ा कर लेगा। बगदाद के अंदर तातारी आए, मुसलमानों की ईंट से ईंट बजा दी, खून इतना बहाया कि घोड़ों के कदम जमीन पे नहीं जम रहे थे, मिटा दिया अल्लाह ताला ने उन लोगों को उनके अपने अमाल की वजह से। मुसलमानों की खिलाफत, खिलाफत अब्बासिया खत्म हो गई उस मौके पर, लेकिन क्या हुआ, अल्लाह ने उन्हीं तातारियों को इस्लाम की तौफीक देकर इस्लाम की हिफाजत का काम लिया। याद रखना, दीन की जरूरत हमें है, हमारे दीन को हमारी जरूरत नहीं। अल्लाह की जरूरत मुझे और आपको है, अल्लाह ताला को मेरी और आपकी जरूरत नहीं। हमें यह समझना चाहिए, हमने समझ लिया है हम मुसलमान हैं तो हम सब कुछ हासिल करेंगे, नहीं। अल्लाह ताला ने इस दुनिया को दारुल असबाब बनाया। पैगाम क्या देना चाहता हूं, वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं बात लंबी करूं, लेकिन बताना चाहता हूं कि यह एक हादिसा है और अभी आपके लिए बड़े मंसूबे हैं। बेदार नहीं हुए, सही रुख पर काम नहीं किया, सही अंदाज से मेहनत नहीं की। तालीम पर मेहनत करो, दावत और तबलीग के काम पर मेहनत करो, दुनिया के अंदर मुसलमानों की इस्लाह की फिक्र करो। ये जो गैरुल्लाह से रिश्ते हैं, इन रिश्तों को तोड़कर अल्लाह से रिश्ते जोड़ने वाले बनाओ। ये जब तक हम और आप नहीं करेंगे, 10 मंसूबे और कामयाब होंगे और 10 मंसूबे बनेंगे और ये कामयाब होते जाएंगे। जुल्म की ये रात कितनी लंबी होगी, अव्वल और आखिर अल्लाह की मर्जी, लेकिन उसके बाद मेरे और आपके तर्ज अमल पर इसका दारोमदार। हम कैसे अल्लाह ताला के सामने तौबा करके गिड़गिड़ा के अपनी इसलाह करते हैं, अपने दीन की इसलाह करते हैं, अपने लोगों की इसलाह करते हैं। ये जो हमारे और आपका मिजाज है, या हम मसलक के लिए खड़े होते हैं, या फिर अपने खानदान कबीले के लिए खड़े होते हैं, या अपनी निस्बतें, अपने ताल्लुकात, पार्टियां, अपने लीडर, या अपना माल, अपना दौलत, अपना कारोबार, या अपनी जिंदगी, अपना मकसद, मैं अपने लिए जी रहा हूं, आप अपने लिए जी रहे हैं, अपने लिए जीने वाली ये जो जिंदगी है, ये अगर चलेगी, जुल्म की ये रात बड़ी लंबी होगी। याद रखना, जालिम कामयाब महज इसलिए नहीं होता कि वह ताकतवर है, जालिम कामयाब इसलिए होता है कि मजलूम अपनी कमजोरियों की वजह से अल्लाह की मदद और नुसरत खो देता है। कमजोर आदमी अपनी कमजोरियों की वजह से, अपनी गलतियों की वजह से अल्लाह की मदद उससे दूर हो जाती है, तो जालिम को भी इख्तियार मिल जाता है, वह उस पर जुल्म करने पर आमादा रहता है। इसलिए समझदारी यह है, हर आदमी अपनी जगह पर सोचे, मैं सोचूं कि मेरा अल्लाह से रिश्ता कैसा है, मेरा अल्लाह से रिश्ता कैसा है, मेरा दीन से रिश्ता कैसा है। आज आप बताओ मेरे भाइयों, इस्लाम का नाम मेरी और आपकी सबकी जिंदगी में, लेकिन क्या हमारी और आपकी जिंदगी की यह सच्चाई नहीं कि हमारी जिंदगियों में नमाजें सही नहीं, हमारी और आपकी जिंदगी में रिज्क हलाल नहीं है। अल्लाह के नबी ने कहा, रुकमा अगर हराम होगा, रुकमा अगर नाजायज होगा, लुकमा अगर हराम का होगा, तो अल्लाह तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं करेगा। फिर भी हमारी जिंदगी का जो जीने का तरीका है, जुल्म है, जबरदस्ती है, धोखा है, झूठ है, कारोबार में हेरा फेरी है, एक नंबर, दो नंबर। शाम से आदमी कहता है, कहां कारोबार करता हूं, कोई मुझे हाथ नहीं लगा सकता। ये जिंदगी हम और आप जिए और तवक्को रखें आसमान से हमारी मदद उतर आएगी, तो ये दीवाने के ख्वाब के अलावा और कुछ नहीं है। ऐसे ख्वाबों की कभी ताबीर नहीं निकला करती। भाइयों, मुझे ज्यादा कुछ नहीं कहना, पैगाम ये देना है कि याद रखो, एक हादिसा जो गुजरा है, दो दिन पहले जो हालात गुजरे, हर मुसलमान ने उसकी तकलीफ महसूस की है। अगर उसके दिल में ईमान है, अगर उसके दिल में इस्लाम की जगह है, हर मुसलमान ने उस तकलीफ को महसूस किया। लेकिन याद रखना, अब इस हालत को बदलने का रास्ता, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि हम कोई सियासी तंजीम खड़ा कर लेंगे, ताकतवर बन जाएं, खड़े हो जाएंगे। बहुत सारे कहते हैं हमारे ताल्लुकात हम बेहतर सिर्फ कर लेंगे तो हो जाएंगे। याद रखना, अव्वल और आखिर हमारी ताकत का दारोमदार दो चीजों पर अल्लाह ने रखा है। एक, हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने कहा था, हम एक जलील कमजोर कौम थे, अल्लाह ने इस्लाम की वजह से हमें इज्जत दी। आज के बाद जब कभी हम इस्लाम को छोड़कर इज्जत हासिल करना चाहेंगे, ताकत हासिल करना चाहेंगे, अल्लाह ताला हमें जलील ही करता जाएगा। इस्लाम से अपने आप को जोड़ो, इस्लाम से जोड़ो, किसी तंजीम, जमात, जमीयत, मसलक, ये सारी चीजें छोड़ो, अपने आप को किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह की हकीकी तालीमात से जोड़ो। कब तक ये सारी चीजें चलेंगी? आज तक इन सारी चीजों ने हमें दिया क्या? जो भी हमारी निस्बत, जिससे भी, जिस हैसियत से भी रही, हमारे कारोबार ने, हमारे अपने, जो भी हमने किया जिंदगी में, उसने हमें क्या दिया है, ये आप सोचें। और ये भी सोचें, हमें चाहिए क्या है? जो चाहिए वो यहां नहीं मिलेगा जहां हम और आप आज रुके हुए, वो मिलेगा उस रास्ते पर चलकर जिस रास्ते पर अल्लाह ताला ने चलने का हुक्म दिया है। और दूसरी बात, इस दुनिया को अल्लाह ताला ने दारुल असबाब बनाया है।
हर मामले को अल्लाह ने सबब से जोड़ कर दिया है। गलत सबब इख्तियार करके सही नतीजा कभी नहीं मिला करता है। कांटा बोएं आम खाने की फिक्र करे तो इसको दीवाना कहते हैं और कुछ नहीं कहते। आम खाने के लिए आम का पेड़ लगाना पड़ेगा, जमीन को बनाना पड़ेगा, देखभाल करनी पड़ेगी, मौसमों के खतरात से उसकी हिफाजत की फिक्र करनी पड़ेगी। दुनिया दारुल असबाब है, असबाब इख्तियार करो। भाइयों, शहर की सतह पर हो, मुल्क की सतह पर हो, सारी मसरूफियात अल्लाह ताला के लिए छोड़ दो, इससे तुम्हारा कुछ भला होने वाला नहीं। तुमने देखा होगा अपनी जिंदगी, आप पलट कर देख लो, तुमने अपनी जिंदगी में जो कुछ किया उससे तुम्हारी दुनिया भी ठीक से नहीं बन पाई आज तक। उम्रें गुजर गई, दुनिया नहीं बन पा रही। आज बदल कर तालीम पर मेहनत करो, तालीम पर मेहनत करो, कौम को तालीम दो। तालीम जिसके हाथ में होती है वही इस दौर के अंदर दुनिया के ऊपर हुकूमत करता है। तालीम पर मेहनत करो। आज अगर हम तय कर लें हमारे शहर बस्ती का कोई बच्चा बगैर तालीम के नहीं रहेगा, यकीन माने हमें मजबूत पोजीशन में लाने से दुनिया वालों में से कोई रोकने वाला नहीं हो सकता। और दूसरे नंबर पे, जिसको कि हकीकत में पहले नंबर पे होना चाहिए, इस इस्लाम को इन लोगों तक पहुंचाओ, इन पड़ोसियों तक पहुंचाओ, इन लोगों के लिए पहुंचाओ जिस तरह अपनी तिजारत में, अपनी दीगर मामलात में हर खतरे का सामना करके फायदा कमाना चाहते हो। इस्लाम की तबलीग और नशर व इशाअत का भी मिजाज पैदा करो। आप दुश्मन को दुश्मन समझकर उससे दुश्मनी बांटते रहेंगे, यह दुश्मनी बढ़ती रहेगी, आपका मेरा भला कभी नहीं होगा। वहीं आप उस दुश्मन को इस्लाम की तालीम देकर यह बता सको कि यह वो दीन है जिस पर तुझे अमल करना चाहिए, वो दुश्मन भी आपका दोस्त बन सकता है, और आज जो आपको मिटाने पे तुला है कल वो आपकी हिफाजत के लिए खड़ा हो सकता है। इस दीन को लोगों के सामने फैलाने की फिक्र करो। भाइयों, यह हर बस्ती के मुकाम की सतह पर होना चाहिए। तालीम पर मेहनत करो और उसके साथ साथ आप और मैं अल्लाह ताला की दीन को इनके बंदों तक पहुंचाने की कोशिश करें। और एक पहलू यह भी मैं जिक्र करना चाहूंगा कि तिजारतों के अंदर, अपने कारोबार के अंदर ये सोच कर काम करो कि मैं, मेरे बाद मेरी औलाद, मेरी नस्ल दर नस्ल हम मजबूत कारोबारी लोग बनेंगे। इसलिए कि इस दुनिया में या तो तालीम याफ्ता तबका हुकूमती सतह पे काम करता है, या पैसों की ये गुलाम कौम पैसों वालों की सिर्फ इज्जत करना जानती है। आप कारोबारी हैं, लोग कहते हैं इस मुल्क की सियासत को कारोबारी चलाते हैं, क्यों ना हो आप अगर मजबूत कारोबारी बने तो लोग आपके पास आएंगे। आज अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है, हम मुसलमान, हमारे नौजवान भाई मुसलमान हैं, लेकिन आज गैरों के पीछे ऐसे घूमते नजर आते हैं। अफसोस होता है, जिनको कियादत करनी चाहिए वो पीछे गुलामी के गुलामों की तरह चलते नजर आते हैं। आप और मैं अगर अपने हालात को बदलेंगे वो दिन होगा कि ये लोग आपके पास आएंगे। आप सियासत में ना जाएं, सियासतदान आप तक आएगा। आप कारोबार के चक्कर में दुनिया में ना पड़े, दुनिया आपके कदमों में आकर गिरेगी। आप सरदारी, आप मनसब ओहदे के मामले में ना पड़े, ये मनसब आपके कदमों में लाके रखे जाएंगे। बस अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए इन हालात को समझने की कोशिश करो और बदलने की कोशिश करो। याद रखना, हम बदले अल्लाह ताला हमसे राजी होगा, दुनिया बदल जाएगी, और अगर हम नहीं बदले अल्लाह ताला को भी हमारी कोई जरूरत, अल्लाह ताला हमें नहीं बदलेगा, हमारे हालात को नहीं बदलेगा। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला कहने वाले को सबसे पहले और फिर आप सभी हजरात को, सामीन को, और जिन तक भी हमारी आवाज पहुंचेगी, पहुंच रही है, अल्लाह ताला सबको इस पैगाम को समझने की तौफीक अता फरमाए और हम और आपको सुधरने संवारने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह رب العالمين।